हेलो फ्रेंड्स, 0001 स्वागत है आपका हमारे और आपके अपने चैनल टेक्नो हेल्प विद शहादत में। तो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे कि हम किसी भी प्रकार के रिंगटोन्स को बहुत आसानी से ढूंढकर उसे हम अपने फ़ोन में सेट कर सकते हैं, जिसे आप किसी भी कॉलर के लिए भी लगा सकते हैं और अपने लिए भी लगा सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि मैं कॉलर ट्यून की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं रिंगटोन की बात कर रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो मतलब आप किसी कॉन्टैक्ट के लिए भी लगा सकते हैं, किसी डिफरेंट कॉन्टैक्ट के लिए डिफरेंट रिंगटोन लगा सकते हैं। और मतलब इसका खासियत बस इतना ही है कि आप बहुत सारे रिंगटोन्स इसमें ढूंढ सकते हैं फ्रेंड्स। मैं आपको दिखाता हूँ ये फ्रेंड्स, इसका नाम है, दिखा देता हूँ मुझे। ये इसका नाम है जेज। ठीक है, इसमें क्लिक करना है आपको। एक मिनट फ्रेंड, मैं थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ा देता हूँ। 64% accessibility seat control, 74% accessibility seat control, 99% accessibility help तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए, information setting saved upload content premium ये फ्रेंड्स वैसे ये ऐप आपको फ्री में नहीं मिलेगा। ठीक है, तो आपको मैं notification sounds ड्राइव लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। ringtones video wallpapers इसमें देखिए रिंगटोन्स के साथ वॉलपेपर्स भी बहुत अच्छे अच्छे मिलते हैं आपको। login unlabeled ये लॉगिन करना कोई ज़रूरी नहीं है। ठीक है, video ringtone notification sound देखिए premium ये सब upload content अपलोड कंटेंट का रहता है, लेकिन तो थोड़ा प्रॉब्लम है इसमें। help information unlabeled login button unlabeled ये फ्रेंड्स unlabeled the edge to take advantage of all the features you can have continue with us continue with Facebook continue with or यहाँ से अनलेबल बटन पे क्लिक करके आप आराम से लॉगिन कर सकते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है ना फ्रेंड्स। और यहाँ पे जहाँ पे आप मतलब जहाँ टाइम ये सब देखते हैं, जैसे यहाँ पे है ना, battery 68% या इससे थोड़ा नीचे सर्च आता है। ठीक है, तो यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। search edge edit box showing English USQWERTY keyboard तो मैं फ्रेंड्स यहाँ पे आप कुछ भी लिख के दे देंगे, तो कुछ भी मतलब आप मान लीजिए कुछ भी लिखते हैं तो उस टाइप का मतलब रिंगटोन्स यहाँ प्रोवाइड मतलब करा देता है ये। ठीक है, ये ऑनलाइन एप्लीकेशन है, मगर आप इससे बहुत आसानी से रिंगटोन अपना अपडेट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे ऐसे ही सर्च करता हूँ बस। shift A S D B B B C C X F D D मैंने सर्च किया यहाँ पे ABCD है, popular ऐसे ही unlabeled collab editing app edit box ABCD। clear query button period accessibility search तो यहाँ पे सर्च बटन जहाँ होता है, जैसे हम जहाँ वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करते हैं वहीं पे होता है। मतलब व्हाट्सएप में जहाँ वॉइस मैसेज हम रिकॉर्ड करते हैं वहीं पे सर्च बटन होता है। यहाँ पे क्लिक कर देंगे आप तो ये सर्च करेगा। ठीक है, 10 वॉलपेपर आए हैं, 78 रिंगटोन, 6 नोटिफिकेशन है। तो मैं आपको पहले नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ कैसा कैसा ABCD नोटिफिकेशन है। ठीक है, 6 VW Premium 5 KGM Happy Birthday 6K App Drives App Baby यहाँ पे Drives बोल रहा Row हूँ 1 Grid 6 rows 3 तो इसमें क्लिक करके आप रिंगटोन लगा सकते हैं, लेकिन सुनने के लिए unlabeled button देखिए जैसे 6K App Drives App Baby Drives यहाँ पे है ना, उसके unlabeled अनलेबल पे जो बटन बोल रहा है ना, वहाँ पे क्लिक करके आप सुन सकते हैं। देखिए बस इतना ही है। ठीक है, unlabeled 13K App Notification 1 App तो ये भी है। ठीक है, इसको सुन लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ 18 ABCD funny unlabeled button 常常帮我们记得。 तो ऐसे रिंगटोन्स आ रहे हैं कुछ। unlabeled Vous avez reçu un message. 109 droid unlabeled देखा फ्रेंड्स आपने, 27 unlabeled added to favorite ये दूसरा वाला अनलेबल जो है, unlabeled जैसे मान लीजिए 27 ये है Picasso ना, tone
इसमें तो आपको सुनाएगा, उसके अगले वाले में ये फेवरेट में ऐड कर देगा। जैसे आप फिर फेवरेट पर क्लिक कीजिएगा तो जो जिस सॉन्ग को आपने ऐड किया होगा वो आपको मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। और एक तो रिंगटोन भी मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं लगाना भी बताता हूँ। अब यहाँ पे मैंने 78 रिंगटोन जहाँ बोल रहा था वहाँ मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। यहाँ पे क्लिक नहीं हुआ, दोबारा से करता हूँ। एक मिनट मैं थोड़ा बैक करता हूँ इसलिए कि देखिए फ्रेंड्स ये रिंगटोन्स आ गए, ठीक है। फ्रेंड्स मान लीजिए मुझे इसका अगला वाला ये लगाना, मान लीजिए तो यहाँ पे मुझे मान लीजिए लगाना जहाँ पे बोल रहा है ना, तो इसमें क्लिक करेंगे हम, ठीक है। तो इसमें हमने क्लिक किया फ्रेंड्स, उसके बाद उसके फिर से अनलेबल बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो लास्ट वाला अनलेबल सबसे लास्ट में आएगा आपको, ठीक है। यहाँ पे सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन, देखिए ये जो है ना वो आप किसी कॉन्टैक्ट के लिए सेट कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और ये जो है यहाँ पे सेट रिंगटोन, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे सेट रिंगटोन पे जैसे क्लिक करेंगे, ठीक है, क्या बोलता है स्टैंडर्ड रिंगटोन अपडेटेड। मैं आपको सुना देखता हूँ, मेरे दोस्त का एक फ़ोन है, उसका अगर इसका लॉक मुझे पता होगा मतलब तो मैं कर सकता हूँ, ठीक है। मैं करके दिखाता हूँ आप लोगों को, शायद यही लॉक हो उसका। अरे वाह, तुक्का ये बहुत खतरनाक। मत सोचिएगा फ्रेंड मैं तुक्का लगा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर लोग यही पासवर्ड रखते हैं, तो इसीलिए मैंने लगा लिया। फ्रेंड रुक जाइए, मैं आपको सुना देता हूँ, ठीक है, कि ये रिंगटोन अपडेट हो चुका है। मैं किसी और के फ़ोन से मतलब नंबर डायल कर रहा हूँ ना, इसलिए थोड़ा अगर हो सकता है कि मैं कॉल करूँ तो ये रिकॉर्डिंग बंद भी हो जाए, तो टेंशन मत लीजिएगा और आप करके ज़रूर देखिएगा। और आपको जैसा कि मैंने बताया कि डिस्क्रिप्शन में ही इसका लिंक है, तो आप बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। मैं देखता हूँ, एक मिनट रुक जाइए। देखते हैं फ्रेंड्स लगा है कि नहीं। ये पता नहीं क्यों गलत बता रहा है, मतलब लग नहीं रहा है फ्रेंड्स, रुक जाइए तो फिर से देखते हैं, नेटवर्क प्रॉब्लम भी तो है यहाँ। अगर आपको समझ में आ गया तो वीडियो स्किप कर सकते हैं, वैसे मैं आपको डेमो दिखाना चाह रहा था, इसलिए मैंने ऐसा किया है, ठीक है। इसका कॉल ही आ गया, छोड़िए फ्रेंड्स, आप
देखिएगा। अगर आपसे अगर कोई प्रॉब्लम होता है मतलब आपको लगाने में रिंगटोन, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। कॉल मत कीजिएगा, क्योंकि कभी कभी मेरा फ़ोन किसी और के पास भी रहता है, तो हो सकता है आपको मजाक में कुछ कह दे। तो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।